मैं हूं सुमन। वेलकम बैक टू माय चैनल यूट्यूब अनलॉक। दोस्तों फिर से स्वागत है मेरा इस नया वीडियो में। दोस्तों आज आपको एक नया सच्चाई दिखाऊंगा जो कि दोस्तों यहाँ पे एक देख सकते हो सैमसंग का एक छोटा सा ब्लूटूथ मॉड्यूल पैनल है। तो दोस्तों बहुत सारा वीडियो में देखा हूँ, आप भी देखे होंगे कि डायरेक्टली इसी मॉड्यूल का साथ दो स्पीकर ऐड करके सॉन्ग को प्ले कर देते हैं और प्ले भी हो जाता है। लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल धोखा है, क्योंकि दोस्तों उसी वीडियो का नीचे आपको एक कॉमन कमेंट देखने को मिल जाएगा जो कि मेरा पैनल में साउंड नहीं आ रहा है या फिर इसमें साउंड किस तरीके से बढ़ाया जाए। तो उसका सच्चाई दिखाने के लिए सबसे पहले इस बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद आपको बताएंगे कि असली कारण क्या है जिसके कारण साउंड नहीं आता है। तो दोस्तों सबसे पहले देख सकते हो इस तरह का एक मॉड्यूल मिल जाता है और इसके साथ मिल जाता है और एक रिमोट। तो इसमें कुछ कनेक्टर है तो इसको बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले आपको दिखाऊंगा इस मॉड्यूल को, क्योंकि दोस्तों इस मॉड्यूल का ही मेन काम है। तो दोस्तों इसमें आप एक चीज देख सकते हो कि यहाँ पे जो आईसी लगा हुआ है वो एक ही आईसी है, यहाँ पे आप देख सकते हो गौर से। तो दोस्तों इसी के कारण साउंड नहीं आता है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो आईसी यूज किया है ये इनपुट के लिए ना कि आउटपुट के लिए। अगर इसमें आउटपुट के लिए आईसी दिया होता तो इसमें बराबर साउंड आता था, बट इसमें आउटपुट का कुछ भी आईसी नहीं है। दोस्तों इस तरह का मॉड्यूल आपको 100 से 130 रुपीज का अंदर मिल जाएगा। लेकिन पहले जो मॉड्यूल आता था उसमें साउंड आईसी मतलब कि एम्पलीफायर आईसी भी रहता था, तो उसके लिए उसका रेट भी ज्यादा होता था। बट ये अभी चीप रेट में कर दिया और इसमें से ऑडियो एम्पलीफायर आईसी को निकाल दिया गया है। दोस्तों जो मॉड्यूल में साउंड आता है तो उसका थिकनेस थोड़ा सा इससे लंबा होगा। फोटो में आप देख सकते हो कि इस तरह का आता है, नहीं तो आप इस तरह का ले सकते हो और इस तरह का भी ले सकते हो। तो दोस्तों इस तरह का मॉड्यूल में अगर आप डायरेक्टली गाना सुनना चाहते हो तो उस सिचुएशन में आपको इस तरह का एक छोटा सा ऑडियो एम्पलीफायर लेना पड़ेगा। मतलब कि दोस्तों ये एम्पलीफायर सर्किट है जिसका नाम है कि फैम 8403। दोस्तों इसमें वॉल्यूम और विदाउट वॉल्यूम भी आया है, तो आपको जो पसंद है आप ले सकते हो। फिलहाल आपको विदाउट वॉल्यूम का जो एम्पलीफायर सर्किट है इसमें काम चल जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो वॉल्यूम अप एंड डाउन करने के लिए यहाँ पे ऑलरेडी स्विच दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों आज इस वीडियो में आपको इस पैनल को यूज करके दिखाएंगे कि एक छोटा सा रिचार्जेबल ब्लूटूथ बॉक्स किस तरीके से बनाया जाता है, और उसके साथ ही साथ सबसे पहले आपको दिखाऊंगा डायरेक्टली इस पैनल से स्पीकर आउट करने से कितना साउंड आता है और इस छोटा सा मिनी एम्पलीफायर सर्किट को यूज करने के बाद कितना साउंड आता है। ये आपका डाउट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को करता हूँ शुरू। और उससे पहले दोस्तों और एक बार आपको बोलना चाहता हूँ कि चैनल में अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप बेल आइकन को दबा देते हो जैसे ही मैं वीडियो को अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास आ जाएगा नोटिफिकेशन। तो चलिए वीडियो को करता हूँ शुरू। दोस्तों ब्लूटूथ स्पीकर बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होगा दो स्पीकर। तो देख सकते हो इस प्रकार से दो स्पीकर लिया हूँ और इस पैनल को फिक्स करने के लिए चाहिए होगा एक बॉक्स। तो इस तरह का एक बॉक्स लेके इसी के अंदर फिट करने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले इस पैनल को इस बॉक्स का अंदर फिक्स कर देता हूँ। नेक्स्ट दोस्तों चाहिए होगा एक स्विच इस पैनल को ऑन ऑफ करने के लिए। तो चलिए एक स्विच को इसमें फिक्स कर देता हूँ। नेक्स्ट दोस्तों इस मॉड्यूल में पावर कनेक्शन करना है। तो पावर कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे देखिए 5 वोल्ट और ग्राउंड लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो बॉक्स के साथ कनेक्टर दिया था तो इसी कनेक्टर को यहाँ पे कनेक्ट करने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले इस कनेक्टर को कनेक्ट कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए कनेक्टर का जो लेफ्ट साइड है ये है इसका पॉजिटिव और राइट साइड का वायर नेगेटिव। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे जो लेफ्ट साइड का वायर है मतलब पॉजिटिव वायर है तो इसको एक हीट सिंक का मदद से स्विच का एक हिस्से में हम सोल्डर कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे हीट सिंक यूज करने का कारण है कि हमारा जगह बहुत ही छोटा है इस बॉक्स का अंदर, तो हम नहीं चाहते किसी के साथ किसी को टच हो जाए। इसके बाद अलग से और एक एक्स्ट्रा वायर लेंगे और उसको कनेक्ट करेंगे स्विच का और एक हिस्से में। तो जैसे कि देख सकते हो आप मॉड्यूल का जो नेगेटिव है ये डायरेक्टली आ चुका है और जो पॉजिटिव है पॉजिटिव को स्विच से भाया करके लेके आया हूँ। इसके बाद डालना है बैटरी। तो चलिए सबसे पहले इस बैटरी को इस बॉक्स का अंदर ग्लू का मदद से चिपका देता हूँ।
तो बैटरी तो यहाँ पे फिक्स हो चुका है, लेकिन इस बैटरी को चार्ज करेंगे कैसे? तो उसके लिए चाहिए होगा एक कनेक्टर, जिसका माध्यम से हम इस बैटरी को चार्ज कर सके। तो उसके लिए देख सकते हो यहाँ पे एक सी टाइप का पिन लिया हूँ और इसको फिक्स कर देंगे इस पैनल का सामने की ओर। पीछे की तरफ से डाल देंगे ग्लू, ताकि ये आराम से यहाँ पे फिट हो जाए। दोस्तों, इस कनेक्टर को डायरेक्टली हम बैटरी के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा करते हैं तो हमारा बैटरी का लाइफ ज्यादा दिन तक नहीं रहेगा। तो उसके लिए चाहिए होगा एक बीएमएस। देख सकते हो यहाँ पे एक बीएमएस लिया हूँ। तो इस मॉड्यूल को पावर देने के लिए देखिए सॉकेट का साइड में दो जगह है। तो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव को देख के यहाँ पे सोल्डरिंग कर देंगे, ताकि हम आराम से सी टाइप पिन से इस बैटरी को चार्ज कर सके। देख सकते हो यहाँ पे सोल्डरिंग हो चुका है। देन अभी आउट कनेक्शन देखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए आउट का जो हमारा पॉजिटिव है स्विच से वाया होके आया था, इसको बीएमएस का जो आउट पॉजिटिव सेक्शन है इसके साथ सोल्डरिंग कर देंगे। नेक्स्ट नेगेटिव देने के लिए डायरेक्टली हमारा जो पैनल से वाया होके आया था, तो उसी वायर को आउट का नेगेटिव सेक्शन में सोल्डरिंग करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट काम होगा जो यहाँ पे बी प्लस और बी माइनस है, मतलब कि बैटरी प्लस और बैटरी माइनस है, उसके साथ इस बैटरी का नेगेटिव और पॉजिटिव को देख के आराम से सोल्डरिंग कर देंगे। दोस्तों, यहाँ पे बहुत ही ध्यान से करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों बहुत ही छोटा छोटा यहाँ पे कंपोनेंट है। तो बाई चांस अगर छोटा सा भी गड़बड़ हो जाए तो हमारा बीएमएस पूरा डैमेज हो जाएगा। तो अभी स्पीकर को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए स्पीकर कनेक्टर को ले लेता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो एक रेड कलर का वायर है जो कि एंटीना का है। दोस्तों, इस मॉड्यूल में आपको टोटल स्पीकर आउट के लिए 3 पिन देखने को मिलेगा, लेफ्ट, राइट और ग्राउंड। तो ग्राउंड इसका कॉमन है, तो उसके लिए देखिए एक एक्स्ट्रा वायर लिया हूँ जो कि एक स्पीकर से और दूसरे स्पीकर तक कनेक्ट किया जाए। तो यहाँ पे देखिए जो कनेक्टर है, कनेक्टर को कुछ इस प्रकार से डाल देता हूँ। सबसे पहले आपको दिखाता हूँ पीछे की तरफ से। देखिए सेंटर में ग्राउंड है और दोनों तरफ लेफ्ट राइट है। तो इस कनेक्टर को कनेक्ट कर दिया हूँ। अभी सबसे पहले लेफ्ट साइड का जो स्पीकर है उसके साथ कनेक्ट करेंगे। तो जो स्पीकर में एक्स्ट्रा एक वायर ऐड किया था, तो देखिए अभी वहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों को सोल्डरिंग कर देंगे। पॉजिटिव को पॉजिटिव में हम सोल्डरिंग करेंगे और नेगेटिव को सोल्डरिंग करेंगे स्पीकर का नेगेटिव में। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो एक्स्ट्रा जो वायर ऐड किया था, तो ए और यहाँ पे राइट दोनों जाएगा और एक स्पीकर में। तो फटाफट से और एक स्पीकर के साथ इस दोनों वायर को सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो कि जो छोटा सा एम्पलीफायर सर्किट को लेके आया था, तो उसको यहाँ पे यूज नहीं किया हूँ, डायरेक्टली स्पीकर आउट कर दिया हूँ। तो इसमें से आपको कितना साउंड मिलता है, तो वो सबसे पहले आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। तो चलिए एक सॉन्ग को प्ले करता हूँ और कितना सा साउंड आता है आप खुद ही सुन लीजिए। तो स्पीकर देखिए साइड में रखता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे आप कितना भी वॉल्यूम ज्यादा कर लो, तो इससे ज्यादा साउंड आपको नहीं आने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको जैसे कि बोला था, तो साउंड आउटपुट के लिए कुछ भी यहाँ पे आईसी यूज नहीं किया गया है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे आउटपुट को निकाल लेता हूँ और उसके बाद डाल देंगे PAM 8403 मॉड्यूल को, और उसके बाद आपको दिखाएंगे कि इसका साउंड किस तरीके से इंक्रीज होता है। तो हमारा स्पीकर आउट सेक्शन में जो भी वायर कनेक्टेड था, सभी को अभी फिलहाल निकाल लेंगे। दोस्तों, देख सकते हो यहाँ पे स्पीकर को निकाल दिया हूँ और इसके बाद पैनल को भी एक बार ओपन करना है, क्योंकि दोस्तों अगर इसको ओपन करके काम करता हूँ, ये बहुत ही इजी काम हो जाएगा। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे स्पीकर आउट सेक्शन में जो भी पिन था, तो उसमें से इस प्लास्टिक को हम हटा लेंगे। दोस्तों, ब्लूटूथ पैनल में आप देख सकते हो कि लेफ्ट, राइट और सेंटर में ग्राउंड है, और हमारा जो PAM 8403 एम्पलीफायर मॉड्यूल है, इसमें भी लेफ्ट, राइट, साइड में है और सेंटर में ग्राउंड है। तो इसको आराम से इस ब्लूटूथ पैनल का ऊपर हम फिक्स कर सकते हैं। तो ऑडियो एम्पलीफायर में भी देख सकते हो, सबसे पहले है लेफ्ट और उसके बाद ग्राउंड और उसके बाद राइट। तो इस मॉड्यूल में भी सेम टू सेम है। तो कुछ इस प्रकार से हम अगर कनेक्ट किए तो ये हो जाएगा, बट जगह नहीं है। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे जो पिन है, इसको कुछ इस प्रकार से हम बैंड कर लेंगे। बैंड करने के बाद दोस्तों देख सकते हो ये सर्किट इसके साथ बहुत ही परफेक्टली यहाँ पे फिक्स हो चुका है। तो चलिए देर किस बात की, यहाँ पे भी सोल्डरिंग फटाफट से कर लेता हूँ।
दोस्तों एम्पलीफायर में तो ऑडियो कनेक्शन हो चुका है, लेकिन इस एम्पलीफायर सर्किट में देना है अभी 5 वोल्ट डीसी। तो दोस्तों 5 वोल्ट डीसी कहाँ से देंगे? तो सबसे पहले देखिए हमारे जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है ये भी चलता है 5 वोल्ट से, तो इसी 5 वोल्ट से हम कनेक्ट कर देंगे हमारे जो एम्पलीफायर का सर्किट है उसका पावर कनेक्शन के साथ। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे सभी कनेक्शन कम्प्लीटली हो चुका है। देन अभी सिर्फ काम बाकी रह गया है दो स्पीकर का कनेक्शन। तो चलिए स्पीकर का कनेक्शन करेंगे बाद में, उससे पहले इस पैनल का अंदर इसको हम आराम से फिक्स कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों इस तरह का दो वायर लेंगे और इसको अभी कनेक्ट करेंगे स्पीकर आउट के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हो ऊपर की तरफ लेफ्ट राइट कनेक्शन मेंशन किया हुआ है। तो एक तरफ एक वायर डालेंगे और दूसरी तरफ और एक दूसरा स्पीकर के लिए वायर को हम कनेक्ट करेंगे। फाइनली आप देख सकते हो दोनों स्पीकर के लिए वायर को कनेक्ट कर लिया हो। तो इसके बाद हम सबसे पहले ब्लूटूथ पैनल में पावर कनेक्टर को कनेक्ट कर देंगे और उसके बाद दोनों वायर को हम दो स्पीकर का छेद से बाहर की तरफ निकल लेंगे। दोस्तों यहाँ पे स्पीकर को डालेंगे बाद में, उससे पहले इस ब्लूटूथ पैनल को आराम से सामने की तरफ से 4 स्क्रू डाल के फिक्स कर लेता हूँ। बॉक्स को यहाँ पे देख सकते हो क्लोज कर दिया हूँ और इसके बाद लेफ्ट और राइट स्पीकर का कनेक्शन फटाफट से यहाँ पे सोल्डरिंग कर देंगे। दोस्तों स्पीकर डालने से पहले यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ग्लू, ताकि ये स्पीकर बाहर की तरफ ना आ जाए और यहाँ पे गैप भी इसको ना मिले। तो दोनों तरफ दोनों स्पीकर को इसी ग्लू का माध्यम से यहाँ पे फिक्स कर लेंगे और ये जैसे ही फिक्स हो जाता है इसके ऊपर थोड़ा सा डिजाइन के लिए एक पीवीसी का इस तरह का कटिंग किया हो, तो इसको भी ऊपर से हम फिक्स कर देंगे ताकि देखने के लिए थोड़ा सा अच्छा लगे। दोस्तों इसका काम तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ इसको देखने के लिए थोड़ा सा यूनिक लगे तो उसके लिए इस तरह का बनाया हो। फिलहाल यहाँ पे चार्जिंग को कनेक्ट करके देखेंगे कि हमारा काम ठीक तरीके से हो रहा है या फिर नहीं। तो स्विच को करता हूँ ऑन, तो यहाँ पे देख सकते हो पावर आ चुका है। दोस्तों देख सकते हो कि हमारा कंप्लीटली रिचार्जेबल ब्लूटूथ साउंड बॉक्स रेडी हो चुका है और इसके बाद एक सॉन्ग प्ले करके आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से इसका साउंड आता है। तो सबसे पहले इसको ऑन कर लेता हूँ। Bluetooth mode paired. तो देख सकते हो पेयर हो चुका है और इसके बाद टीवी में एक सॉन्ग प्ले करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि इसका साउंड किस प्रकार से आता है। तो माइक को यहाँ पे रखता हूँ और ये आप देख सकते हो अभी आपको शायद लग रहा है कि ये टीवी से डायरेक्टली नहीं चल रहा है, तो उसके लिए देखिए यहाँ पे पॉज कर दिया हूँ और इसके बाद देखिए टीवी का ऊपर ध्यान दीजिए, तो इसको फिर से प्ले करता हूँ। तो और एक सॉन्ग आपको प्ले करके सुनाता हूँ कि उसमें कितना ज्यादा साउंड प्रोवाइड होता है। तो देख सकते हो कि हमारा जो ब्लूटूथ साउंड बॉक्स है ये परफेक्टली काम कर रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ चुका है कि खाली अगर ब्लूटूथ पैनल से आप काम चलाते हो तो ये बिल्कुल भी काम नहीं करने वाला है। तो उसके लिए चाहिए होगा एक एम्पलीफायर।
तो विदाउट एम्पलीफायर से अगर आप काम कराना चाहते हो तो आपका साउंड धीमी आएगा। इसमें आपका पैनल का कोई भी डिफेक्ट नहीं है, ये आपका समझने का गलती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको शायद समझ में आ चुका है कि इस ब्लूटूथ बॉक्स को किस तरीके से मैं बनाया हूँ। अगर इस वीडियो का रिलेटेड कुछ भी आपका मन में सवाल होता है तो जरूर इस वीडियो का नीचे आप कमेंट कर सकते हो। जितना हो सके मैं आपको हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को कीजिए लाइक, और चैनल में अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरह का वीडियो आपके आंख से छूट ना जाए। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अच्छा रहिए, सुस्त रहिए, बाय बाय।